अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं बतू जी व्लॉग्स। आज की वीडियो में शारजा एयरपोर्ट से हम लोग ट्रैवल कर रहे हैं लाहौर के लिए। तो शारजा एयरपोर्ट पे पहुंच चुके हैं, बोर्डिंग लॉन्च से आपको दिखाएंगे शॉर्टकट में। वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। जिन दोस्तों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें। तो कोशिश करेंगे आपको अच्छी अच्छी वीडियो देते रहें। वेटिंग लॉन्च है जी, रश ज़्यादा नहीं था, आराम से बैठे हुए हैं। फ्लाइट टाइम की है, आपको बताते चलें एयर बलीव की फ़्लाइट थी शारजा से लाहौर के लिए। इसमें रवाना होना था रात को 2 बजे। मेहरबानी से फिरदौसी और खुशगवार और आरामदेह गुज़रेगा। शुक्रिया। Ladies and gentlemen, in preparation for takeoff, you are requested to switch off all electronic devices and mobile phones, or put them on flight mode, as their use may interfere with the navigation and communication system of the aircraft. However, these electronic devices may be used when the seatbelt signs are switched off after takeoff and until they're switched on for landing. Kindly note. शारजा सिटी आपको नज़र आ रहा है, नाइट व्यू है। रात का टाइम था, बहुत प्यारा सीन नज़र आता है। रात को लाइटें ऑन होती है जब सिटी की स्ट्रीट लाइन से होती है, तो बहुत खूबसूरत मंजर था। फ्रूट फ्लेवर का योगर्ट, एक छोटा सा बन है, 10 आदमी मिलकर खाएंगे और ये पराठा खाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह टाइम पे लाहौर एयरपोर्ट पे लैंड कर गए हैं सेफली। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। ओवरऑल फ्लाइट एक्सपीरियंस अच्छा रहा। देखते हैं आगे एयरपोर्ट में हमारे साथ क्या सीन होता है।
दोस्तों पहुंच गए लाहौर एयरपोर्ट पे। कुछ नया फील नहीं हुआ। इमिग्रेशन में पहुंचे तो वही लंबी लाइनें, रश, बच्चे चिल्ला रहे